Hello students, myself Sarika Srivastava. We are again here to discuss the poem The Fountain. Now we start the poem The Fountain. This is the first poem of the poetry section. The Fountain. The poet of this poem is James Russell Lowell. About the poem, about the poet, James Russell Lowell was born on February 22, 1819 at Cambridge. Now see the theme of the poem. The poet is inspired by the sign of the fountain that looks beautiful during the day and night and tries to reach as high as possible. इस पोएम में पोएट ने हम सभी को एक फाउंटेन के तरीके से ये दृश्य दिखाकर हम सभी को प्रेरित किया है कि कितना सुंदर लगता है हर उसमें फाउंटेन, चाहे सुबह हो या शाम हो या रात हो या दिन हो, वो हमेशा ऊपर की ओर पहुंचने की कोशिश करता है. इट हैज नेचुरल एनर्जी विच नेवर फेड्स आउट. इसकी खुद की ऐसी नेचुरल इसके अंदर एनर्जी होती है कि इससे कभी भी ये धीमा नहीं होता है. नो वन कैन टेम इट. कोई भी इसको अपनी तरीके से चला नहीं सकता. द पोएट draws a lesson from the fountain and says that the pupil should always aspire for higher attributes yet remain steady and contented. यहाँ पे पोएट इससे ये लेसन हमको देना चाहता है कि जिस तरीके से फव्वारा कभी भी थकता नहीं है, हमेशा जो है हम लोगों को यही प्रेरणा देता है कि हम सभी को हमेशा ऊपर की ओर बढ़ते रहना चाहिए, हमें चाहे कैसी भी हमारे सामने स्थिति हो. नाउ दिस इज द फर्स्ट स्टैंजा ऑफ द पोएम. Into the sunshine full of the light, leaping and flashing from morn till night. In this first stanza, the poet describes the fountain, how looks fountain in the sunshine. जब सुबह की रोशनी होती है तब फव्वारा कैसा दिखता है. Into the sunshine full of light, the fountain looks very beautiful and full of light when the sun shine. Leaping and flashing from morn till night, it फाउंटेन जो है वो सुबह से शाम तक लीपिंग एंड फ्लैशिंग. लीपिंग का मीनिंग है यहाँ पर, लीपिंग का मीनिंग है ऊपर नीचे चलना, कूदना. एंड फ्लैशिंग मीन्स चमकना. फ्रॉम मॉर्न टिल नाइट, सुबह से लेकर शाम तक. इसमें इन दिस स्टैंजा देयर इज राइमिंग वर्ड्स. द राइमिंग वर्ड्स आर लाइट एंड नाइट. Two rhyming words are there in this stanza, light and night. And in the second stanza, the poet says, into the moonlight, whiter than snow, waving so flower-like when the winds blow. Into the moonlight, whiter than snow, waving so flower-like when the winds blow. यहाँ पे poet इस स्टैंजा में पोएट कहना चाह रहा है कि जिस तरीके से फर्स्ट स्टैंजा में पोएट ने सनशाइन में फाउंटेन कैसा दिखता है ये डिस्क्राइब किया है, और इसमें सेकेंड स्टैंजा में हाउ द फाउंटेन लुक्स इनटू द मूनलाइट. द फाउंटेन लुक्स very whiter than snow in the moonlight, waving so flower like when the winds blow. The poet says the fountain waves like a flower when the winds blow. जब हवा बहती है तो फव्वारा ऐसे हिलता है जैसे फूल हिलते हैं. And in the second stanza, the rhyming words are snow and blow. Two rhyming words are there, snow and blow. In the
थर्ड स्टैंजा, into the starlight, rushing in spray, happy at midnight, happy by day. In the third stanza, the poet wants to say how the fountain looks in starlight. जब तारों भरी रात होती है तब फाउंटेन हमें कैसा दिखता है. पोएट ने इस थर्ड स्टैंजा में ये डिस्क्राइब किया है. इनटू द स्टारलाइट, तारों भरी रात में. स्टारलाइट मीन्स तारों भरी रात में. जब रात का अंधेरा होता है, तारों से भरा आसमान होता है, तब रशिंग इन स्प्रे द फाउंटेन लुक्स दैट, जिस तरीके से तारे हमको दिखाई देते हैं कि इधर उधर बिखरे होते हैं, उसी तरीके से फाउंटेन भी उसकी लाइट में इस तरीके से दिखता है कि वो फाउंटेन भी जब चल रहा है तो ऐसा लगता है कि वो तारों की तरह इधर उधर बिखर गया. हैप्पी एट मिडनाइट, हैप्पी बाय डे. इन दीज टू लाइन्स द पोएट वांट्स टू से दैट फाउंटेन नेवर टायर्ड. फव्वारा कभी भी थकता नहीं है. फ्रॉम मॉर्निंग टू मिडनाइट द फाउंटेन लुक्स सेम. चाहे सुबह से और आधी रात तक, मध्य रात्रि तक लगातार फव्वारा चलता रहता है. इट इज इन मूवमेंट बट लुक्स सेम. लगातार ये चलता रहता है लेकिन ये हमेशा गति में रहता है, फिर भी ये सेम दिखाई देता है. ये हमेशा खुश रहता है. जितना खुश ये दिन में दिखाई देता है सनलाइट में, उतना ही खुश ये मिडनाइट में दिखाई देता है. नाउ इन द third stanza, the rhyming words are spray and day. Spray and day are the rhyming words in the third stanza. Now, see the fourth stanza. Ever in motion, blithesome and cheery, still climbing heavenward, never a weary. Ever in motion, blithesome and cheery. Ever in motion, motion means gati. Blithesome and cheery, खुश और प्रसन्न. Still climbing heavenward, हमेशा climbing heavenward, ऊंचाइयों की तरफ, स्वर्ग की तरफ. Heavenward means स्वर्ग की तरफ. Never a weary. Weary means चिंतित, कभी भी परेशान. यहाँ पर poet wants to say that the above stanza, in this above stanza, the poet wants to say that fountain looks blithesome and cheery when it is in motion. It is not tired because its nature is motion. इसका जो नेचर है वो हमेशा क्या है कि ये हमेशा गति में रहता है. एवर इन मोशन, हमेशा गति में रहना. ब्लिथसम एंड चेरी, और गति में रहते हुए भी हमेशा खुश रहना. स्टिल क्लाइंबिंग हेवनवर्ड, हमेशा ऊपर की ओर ही बढ़ना. नेवर अ वेरी, और कभी भी थकना नहीं, कभी भी परेशान नहीं होना. ठीक है, तो यहाँ पर पोएट ये कहना चाह रहा है, इट इज नॉट टायर्ड बिकॉज इट्स नेचर इज मोशन. तो इसी तरीके से पोएट चाहता है कि हम लोगों को भी हमेशा यही सोचना चाहिए कि हमें हमेशा ऊपर की ओर बढ़ते रहना है और कभी भी हमें परेशान नहीं होना है. हमेशा हमें खुश रहना चाहिए. इन दिस स्टैंजा द राइमिंग वर्ड्स आर cheery and weary. Cheery and weary are the rhyming words of this stanza. Now see the next stanza. Glad of all weathers, still seeming best, upward or downward, motion thy rest. Glad means खुश, weathers means मौसम, still seeming best, और सबसे अच्छा, फिर भी सब अच्छा दिखना. अपवर्ड और डाउनवर्ड, अपवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स का मतलब यहाँ पे क्या हो, ऊंचाइयां और अपवर्ड मीन्स जो हमें ऊंचाइयां मिलती है. डाउनवर्ड मीन्स जो जब भी हमें कोई भी परेशानी होती है. तो यहाँ पे फाउंटेन के लिए पोएट ने यहाँ पे क्या, अपवर्ड्स और डाउनवर्ड, हमेशा ऊपर से नीचे की ओर आना. मोशन दाई रेस्ट, गति में भी इसकी जो है रेस्ट छुपा होता है. जो गति में रहता है फिर भी ये
रेस्ट में रहता है. ग्लैड ऑफ ऑल वेदर्स स्टिल सीमिंग बेस्ट. इस स्टेंजा में पोएट ये कहना चाह रहा है कि हर मौसम में खुश रहना, स्टिल सीमिंग बेस्ट, और हमेशा अच्छा दिखना, सबसे अच्छा दिखना. अपवर्ड और डाउनवर्ड्स मोशन दाई रेस्ट. चाहे इसमें कोई भी उतार चढ़ाव आए, फिर भी ये कभी भी रुकता नहीं है, ये हमेशा गति में रहता है. इस पोएम में, इस स्टैंजा में पोएट ने हमको ये बताया है, इन द अबव स्टैंजा द नेवर एंडिंग जॉय ऑफ द फाउंटेन is shown. The fountain is always moving but appears to be at rest because it keeps the same appearance. The fountain moves upward and downward constantly. Okay, in this stanza there are the rhyming words are best and rest. Best and rest are the rhyming words of this stanza. Now, next, full of nature, nothing can tame, changed every moment, ever the same. In this stanza, the poet wants to say what is the nature of the fountain. By nature, the fountain moves itself. No one can tame it. कोई भी इसको अपनी तरीके से चला नहीं सकता. इसका नेचर ही है मूव करना, गति करना, लगातार ऊपर की ओर बढ़ना. नो वन कैन टेम ऑन सेल्फ. इसको अपनी तरीके से कोई भी नहीं चला सकता. चेंज्ड एवरी मूवमेंट एवर द सेम. प्रति क्षण ये बदलता है, फिर भी ये सेम रहता है. ओके, इन दिस स्टैंजा द पोएट want to say that the fountain is full of nature. The fountain has been called full of nature because its natural beauty attracts the poet. The fountain is changed every moment because its beauty is beyond the poet's description. यहाँ पर पोएट ने इसकी बहुत ही खूबसूरत डिस्क्रिप्शन किया है. यहाँ पे पोएट ने ये बताने की कोशिश की है कि फाउंटेन बहुत ज्यादा खूबसूरत है और इसका जो प्राकृतिक गुण है कि ये अपने आप ही जो है ऊपर से नीचे की ओर, नीचे से ऊपर की ओर चलता रहता है. कोई भी इसको अपनी तरीके से टेम नहीं कर सकता, अपनी तरीके से चला नहीं सकता. टेम मीन्स होता है अपनी तरीके से चलाना. चेंज एवरी मोमेंट, प्रति क्षण ये बदलता है. एवर द सेम, फिर भी ये सेम दिखाई देता है. द फाउंटेन cannot be tamed because it is always in motion. Now, in this stanza, the rhyming words are tame and same. Tame and same are the rhyming words of this stanza. Now, see the next. Ceaseless aspiring, ceaseless content, darkness or sunshine, thy element. सीजलेस एस्पायरिंग, यहाँ पे सीजलेस का मतलब क्या है? सीजलेस का मतलब है यहाँ पर कि हमेशा प्रेरणा देने वाला, सीजलेस कंटेंट, और एकदम स्थिर रहने वाला. डार्कनेस और सनशाइन दाई एलिमेंट. द एलिमेंट ऑफ द फाउंटेन आर डार्कनेस और सनशाइन. डार्कनेस दुख और सनशाइन सुख. हमारे जीवन के जो दो एलिमेंट है वो क्या है? सुख और दुख. ठीक है, और यहाँ पर फाउंटेन के दो एलिमेंट क्या है? डार्कनेस और सनशाइन. तो पोएट यहाँ पे कह रहा है कि सीजलेस एस्पायरिंग, सीजलेस कंटेंट, darkness or sunshine, thy element. The poet means that the fountain always rises high without being interrupted. किसी के भी रुकावट के बिना ये हमेशा लगातार ये चलता रहता है. Ceaseless content, darkness or sunshine. In these lines, the poet explains that everyone should always be cheerful and content even in the joy and in the grief. चाहे उसके
ऊपर कोई भी सुख या दुख आए वो उसको हमेशा ही खुश रहना चाहिए. And the rhyming words of this stanza is content and element. Content and element are the rhyming words of this stanza. And this is the last stanza of the poem. Glorious fountain, let my heart be. Fresh, changeful, constant, a word like thee. In this poem, in this last stanza, the poet wants to say that ग्लोरियस फाउंटेन, ग्लोरियस मीन्स हमेशा गौरवशाली फव्वारे. पोएट कहता है गौरवशाली फव्वारे. लेट माई हार्ट बी, मेरा दिल भी हो जाए फ्रेश चैनफुल, मेरा दिल भी हो जाए कैसा, फ्रेश चैनफुल कॉन्स्टेंट, ताजा बदलते रहने वाला और हमेशा स्थिर रहने वाला. अप वर्ड लाइक दी, और तुम्हारी तरह ऊपर की ओर बढ़ने वाला हो जाए, हमेशा ऊंचाइयों को छूने वाला हो जाए. इन द लास्ट स्टैंजा द पोएट वांट द here the poet addressed as glorious as fountain because it is beautiful and impressive. The poet wishes to be fresh, active, aspiring and constant like the fountain. The poet called the fountain changeful as it changes every moment, and called constant as it remains the same always and never gets tired. So in this last stanza, the poet wants that the poet wishes to be fresh, active, changeful and constant like the fountain. The poet wants to be like the fountain. And now in this last stanza, the rhyming words are B and D. B and D are the rhyming words of this stanza. So we finish the poem. Until and unless keeps watching our videos. Okay. Thank you.